सब्जी बनाने के लिए, और उसके लिए मैंने पेस्ट टमाटर और प्याज का पेस्ट पहले से बना के रखा हुआ था। और उसके लिए मैंने मसाला मेरा भून चुका है, और उसके लिए मैंने धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर का पेस्ट पहले से बना के रखा हुआ था, वो मैं डाल दे रही हूँ। मेरा मसाला भून चुका है। देखो मैंने छोले पनीर डाल दिए हैं, उसमें पहले से फ्राई करे रखे हुए थे, तो मेरी सब्जी बन चुकी है। देखो अब बहुत टेस्टी और अच्छी लगती है। इस तरीके से बनाओ। अगर आपको पूरा देखना है मेरा ये छोले पनीर की सब्जी का ब्लॉग, तो कल देखना आप।